इसमें आपको यह लग रहा होगा कि शायद यह कोई बर्ड है, बट यह कोई बर्ड नहीं है। लेकिन अगर यह कोई बर्ड नहीं है तो फिर है क्या? तो आपको बता दे कि एक्चुअल में यह जूलन मैग्नोलिया नाम का एक फ्लावर है जो कि देखने में ना एक बर्ड जैसा लगता है और यह चीन के बौद्ध मंदिरों के पास लगाया जाता था। एंड इसके साथ इस फ्लावर को पवित्रता का प्रतीक माना जाता था। अभी के लिए यह शंघाई शहर का आधिकारिक माने जाने वाला पुष्प है। एंड इसके बारे में आपका क्या विचार है नीचे कमेंट करें। बाकी आप हमें भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप ऐसे अपडेट को पाते रहें।